Oh mah. करीबन इसमें 10 से 12 मिनट 15 मिनट टाइम ले लेगा तब वीडियो बनकर पसंद करेगा। मिनिमम टाइम इसमें 10 से 12 मिनट लेता है अपडेट होने में। तब तक वीडियो में पॉज कर रहा हूँ, बंद कर रहा हूँ। काफ़ी टाइम ले ले रहा है मेरे ख्याल से।
पैसे? अरे यार पैसे तो मैं लाइन यहाँ पे काम कर रहा हूँ, उधार में नहीं दो। अरे नहीं नहीं बेटा, इतना